फ्रेंड्स, आप या आपके फैमिली में कोई भी क्या ड्राई कफ से परेशान है, सूखी खांसी से परेशान है, खांसते खांसते जो है हालत ख़राब हो जाती है, बट फिर भी जो है कफ नहीं निकलता है अंदर से, वो इतना ड्राई हो चुका है। तो आई टेल यू फ्रेंड्स, इसका एक बहुत ही बेस्ट मेडिसिन अवेलेबल है होम्योपैथिक में, और उस मेडिसिन का नाम है R9। फ्रेंड्स, रेकवेग कंपनी की ये मेडिसिन है R9। इट इज़ वेरी इफेक्टिव इन टर्म्स ऑफ एनी काइंड ऑफ ड्राई कफ, सूखी खांसी जो है जिसमें बलगम नहीं आ रहा है, आप खांसते खांसते परेशान हो रहे हैं, चेहरा जो है लाल पड़ जा रहा है खांसते खांसते पेशेंट्स का। उस केस में आपको क्या करना है, R9 आप ये मेडिसिन यूज करें। इसको मैं आपको बताता हूँ कैसे यूज करना है। सिंपल सा चीज़ है, आप इसको जो है कहीं भी अपने नियर बाई जो होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर है आप वहाँ से परचेज कर सकते हैं। अभी तो ये ऑनलाइन भी अवेलेबल है, आप ऑनलाइन भी इसको परचेज कर सकते हैं। तो आप R9 को परचेज कर लीजिए और उसमें से 15 ड्रॉप जो है आपको यूज करना है। 15 ड्रॉप 3 बार, थ्राइस इन ए डे, यानी कि 3 बार आपको सुबह, दोपहर और शाम यूज कर लेना है फ्रेंड्स। थोड़े से पानी में आप 15 ड्रॉप ऐड करके और उसको आप यूज कीजिए। आल्टरली फ्रेंड्स की 2 से 3 दिन में जो है आपका जो जो कफ जो बिल्कुल ड्राई हो चुका है वो मेल्ट होना स्टार्ट हो जाएगा, वो पिघलना स्टार्ट हो जाएगा, और फिर भर भर के जो है जो अंदर का जमा हुआ कफ जो ड्राई हो चुका है वो बलगम के रूप में बाहर निकलने लगेगा। सो दिस इज़ वन ऑफ द मोस्ट इफेक्टिव मेडिसिन वॉट एवर आई सेड हियर फ्रेंड्स। आप इसको ट्राई ज़रूर करें और आपका जो भी फीडबैक है, जो भी आपका रिजल्ट है, आप कमेंट्स में ज़रूर स्पेसिफाई करें। फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पे नए हैं, अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। एंड साथ ही साथ अगर ये कंटेंट पसंद आता है तो वीडियो को भी लाइक ज़रूर करें।